हाय दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, अब हम बात करेंगे बहुत पॉपुलर, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला शानदार प्रोडक्ट माउंटेन एलसी टैबलेट के बारे में। अब हम बात करेंगे दोस्तों, फुल रिव्यू करेंगे, यानी किन समस्याओं को दूर करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, इसका डोज क्या है, इसके साइड इफेक्ट्स क्या है, इस बारे में हम बात करेंगे दोस्तों, फुल रिव्यू करेंगे। दोस्तों, हम अपना डिस्कशन शुरू करने से पहले मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर है तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि मेडिसिन के मुताबिक, स्किन केयर के मुताबिक हमारे आने वाले हर वीडियो आप देख सके। चलिए दोस्तों, हम अपना डिस्कशन शुरू करेंगे। सबसे ज्यादा कॉमनली ये माउंटेन टैबलेट का इस्तेमाल एलर्जी की समस्याओं को दूर करने के लिए, एलर्जी के कारण होने वाले खुजली के लिए और स्किन रैशेस के लिए, यानी लाल लाल चकत्तों को दूर करने के लिए, और एलर्जी के कारण आने वाले सर्दी खांसी को दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। और अगर आपके नाक से पानी आ रहा है, आपके आंखों से पानी आ रहा है, और अगर आपके आंखों में जलन हो रही है एलर्जी के कारण, उन समस्याओं को दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। और एलर्जी के कारण आने वाले अस्थमा को समस्या को दूर करने के लिए, और कभी कभार कुछ मेडिसिन लेने की वजह से आने वाले रिएक्शन को दूर करने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। कुल मिला के इसका इस्तेमाल एलर्जी के कारण आने वाले पूरे समस्याओं को दूर करने के लिए, सर्दी खांसी के लिए, रनिंग नोज के लिए, वाटरी आइज के लिए भी होता है दोस्तों, और कुछ मेडिसिन लेने की वजह से आने वाले रिएक्शन के लिए, और एलर्जी के कारण आने वाले अस्थमा की समस्या को दूर करने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। बहुत जाना माना प्रोडक्ट है, बहुत शानदार प्रोडक्ट है दोस्तों। आपके करीब के मेडिकल स्टोर में आपको बहुत आसानी से मिल जाता है दोस्तों। अगर इसके डोज के बारे में अगर हम बात करेंगे तो जिसकी उम्र 12 साल से ज्यादा है वो इसको शाम में ले सकता है दोस्तों। और अगर प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है, बहुत सीवियर एलर्जी का प्रॉब्लम है, तो इसको सुबह शाम भी ले सकते हैं दोस्तों। लेकिन सिर्फ इसको शाम में लेने से आपको बहुत फायदा हो सकता है दोस्तों। और जिसकी उम्र 12 साल से कम है, 5 साल से ज्यादा है, वो इसको हाफ टैबलेट ले सकता है दोस्तों। और ये टैबलेट लेने के बाद आपको ड्राइविंग नहीं करना चाहिए दोस्तों, इसलिए जो लोग ड्राइवर के फील्ड में है, जो लोग ड्राइवर है, वो इसको लेना नहीं चाहिए, इसलिए कि टैबलेट लेने के बाद आपको नींद आने का प्रॉब्लम है दोस्तों, आपको ड्रोसीनेस हो सकता है दोस्तों। इसके साइड इफेक्ट के बारे में अगर हम बात करेंगे तो आपको बहुत रेयरली, बहुत कम कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं दोस्तों। वो है सर दर्द हो सकता है, या आपको ड्रोसीनेस हो सकती है, या आपको थकान का प्रॉब्लम हो सकता है, या आपको खांसी आ सकती है, या आपका मुंह सूख सकता है, यानी माउथ ड्राइनेस हो सकती है दोस्तों, या आपको मोशंस प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों, दस्त का प्रॉब्लम भी हो सकता है दोस्तों। बहुत रेयरली प्रॉब्लम देखने को मिलती है दोस्तों, ये ना के बराबर है। अगर आखिर में इसके प्राइस के बारे में अगर हम बात करेंगे तो जिसकी प्राइस है दोस्तों 165 रुपीज, जिसका प्राइस है, एक ब्रांडेड प्रोडक्ट है दोस्तों, ये 165 रुपीज इसका प्राइस है। और इसको बनाने वाली कंपनी है दोस्तों सिप्ला कंपनी, इंडिया की टॉप 10 कंपनीज में कंपनी है दोस्तों। और इसके अंदर इस्तेमाल होने वाला मेडिसिन है दोस्तों माउंटेन लुकास्टोडियम इस्तेमाल हुआ है, 10 mg इस्तेमाल हुआ है, और लियोसिट्रिजन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg इस्तेमाल हुआ है दोस्तों। ये दोनों भी एलर्जी के लिए, अस्थमा की समस्या को दूर करने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों। आखिर में मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा, आप कोई भी टैबलेट, कोई भी दवा इस्तेमाल करने से पहले जरूर आप अपने डॉक्टर के सलाह के मुताबिक इस्तेमाल कीजिए दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय, सी यू, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।